अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मौसमी खांसी की। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब मौसम बदलता है तो खांसी बढ़ जाती है। जब मौसम चेंज होता है इन्फेक्शंस बढ़ जाते हैं। इन्हीं इन्फेक्शंस में से एक फ्लू का इन्फेक्शन होता है। इन्फेक्शन फ्लू से स्टार्ट होता है, फिर गला ख़राब होता है और खांसी शुरू हो जाती है। ये खांसी आम होती है, कभी तो खुद ठीक हो जाती है और कभी दवाई लेनी पड़ती है। ये मौसमी खांसी होती है, सर्दियों में ज़्यादा हो जाती है, लेकिन अगर आपको खांसी ज़्यादा बढ़ जाए तो फ़ौरी तौर पर किसी मुस्तनिद डॉक्टर से रुजू करें। खांसी दो टाइप की होती है। एक खांसी जो 1 हफ्ते 10 दिन में ठीक हो जाए और एक ऐसी खांसी होती है जो 3 महीने या इससे ज़्यादा अरसे तक रहती है। मौसमी खांसी को दूर करने के लिए पल्मोनॉल बेस्ड सिरप है। ये सिरप 120 ml का होता है। पल्मोनॉल सिरप के इंग्रेडिएंट्स हैं क्लोरोफेमिनिया, मेंथोल, पोटाशियम बाइकार्बोनेट। इसकी खुराक अडल्ट के लिए 1 to 2 टेबल स्पून डेली 3 to 4 टाइम यूज़ करें। चिल्ड्रन के लिए 1 टेबल स्पून एज के हिसाब से। पल्मोनॉल सिरप CCL फार्मास्यूटिकल कंपनी का है। ये सिरप खांसी के लिए बेहतरीन सिरप है। इसके 2-3 बार के इस्तेमाल से ही बहुत फ़र्क पड़ता है। सो वीवर्स, आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई होगी। सो जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको फ़ौरी मिल सके। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।